अस्सलाम वालेकुम। आज का नुस्खा खुश्क वातार खांसी के लिए। नुस्खा की जानब बढ़ने से पहले खांसी की अलामात और वजूहात पर बात करते हैं। खांसी एक फितरी अमल है जिसके ज़रिए सांस की नालियों, फेफड़ों और गले में जमा होने वाले मवाद की सफाई होती है। खुश्क खांसी ये बगैर बलगम के होती है। खांसते वक्त धचका सा लगता है जिसकी वजह से गले पर जोर पड़ता है। इसका इलाज अगर ना हो तो फेफड़ों में जख्म हो सकता है। बलगमी खांसी बलगमी खांसी के शिकार छोटे बड़े तमाम हो सकते हैं। खांसते वक्त बलगम, खारज होना, सीने और दिमाग पर बोझ सा महसूस होता है। वजूहात खांसी की सर्दी लगना, गिरदो गबार, नज़ला ज़ुकाम, बुखार का होना, नाक की हड्डी का बढ़ जाना, टीबी, गले की खराबी, सिरकट नोशी, सांस की नाली और फेफड़ों में खराबी पैदा होना। एहतियात क्या करनी चाहिए? जो अफराद दायमी खांसी या सांस की तकलीफ में मुब्तला हों उनको मौसम सरमा और बहार में बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है। इन मौसमों में फेफड़ों की नालियों में बलगम जमा होता है जो नज़ला ज़ुकाम के साथ साथ फेफड़ों में इन्फेक्शन का असबाब बन सकता है। फिर शदीद खांसी की सूरत में भी बैर नहीं निकलता। परहेज़ क्या करनी चाहिए? आलू, चावल, गोभी, पराठा, मूंगफली, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह से बचना चाहिए। और ग़िज़ा जो इस्तेमाल करनी चाहिए, अदरक, लहसुन, मछली, काले चने का शोरबा, गोश्त का शोरबा वगैरह इस्तेमाल करना चाहिए। तो आप बढ़ते हैं नुस्खा की जानब। तो नुस्खा के अज्जा नोट फरमाएं। मुलट्ठी 50 ग्राम, काकड़ा सिंगी 50 ग्राम, फिलफिल दराज 50 ग्राम, सुहागा 50 ग्राम, गोंद कतीरा 50 ग्राम, मगज़ बादाम 50 ग्राम, कूजा मिश्री 50 ग्राम। तमाम चीज़ें बराबर लेनी है। सफ़ूफ बना लें। सुबह, दोपहर, शाम चुटकी चुटकी मुंह में रख कर चूसते रहें या पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह खुश्क वातार खांसी से निजात मिल जाएगी। अल्लाह की ज़ात सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। इजाज़त चाहता हूँ।